हमें पता चल जाता है बंदा किस तरह का है वो अलग बात है कि हमारी तबीयत के साथ वो मैच ना करे तो हम मुखालिफ है मैच कर जाए तो हम उससे प्यार करने लग जाते हैं लेकिन हमें पता चल जाता है कि बंदा किस तरह का है बंदा ठीक है कि बंदा गलत है बंदा एक नंबर है कि हमें पता चल जाता है होता यह है कि अगर किसी की तबीयत से मैच कर गया तो बंदा कहता है सही है अगर उसने लिफ्ट ना कराई तो फिर बंदा गलत है लेकिन जो गैर जानेदार होकर सोचता है उसे खबर आ मौसू हो जाती है। अब अच्छे बंदे का जब हमें पता चल जाए हक जब आ जाए तो उसे कबूल किया जाए उसे भागा ना जाए ये कह के, के बंदा भी ठीक है बात भी ठीक करता है तो फिर आप मान लें साथ चले कहते नहीं वो नहीं हमने कुरान तो मजीद ने हमें कहा ऐमान वालो तुम अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों की संगत इख्तियार करो आप तजर्बा कर लें आप किसी वडेरे और दुनियादार के पास उठे बैठे आपका मिजाज बन जाएगा आपका दौलत कमाने को दिल करेगा आपके बच्चे फोटो उतारेंगे मैं तो बहुत बड़े बड़े पीरों के घरों में भी अपने बच्चों को लेके नहीं जाता इसलिए कि वो बहुत बड़ा गेट और बहुत बड़ा हाल और बहुत बड़ी चीजें देखेंगे तो वो चीज़ों का मुतालबा करेंगे आप किसी शख्स के पास भी आते जाते हैं उसकी बातें आप पर असर करने लग जाती हैं आप थोड़ी देर के लिए आपके दिमाग पर वो बंदा दस्तक जरूर देता है वक्ती तौर पर असर जरूर होता है बाद में उसका असर रहे ना रहे और फिर एक और बात अगर आपने किसी सही आदमी से कोई सही बात सुनी हुई है तो जिस उनवान पर वो बात आपने सुनी होती है ना वो जब आपके सामने वो चीज़ आती है तो एक दफ़ा जेन पे दस्तक होती है यार मैंने ये सुना हुआ है मैंने ये बात सुनी हुई है तो अच्छे लोगों के पास उठे बैठे अच्छे लोगों की संगत इख्तियार करें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था सोबत इख्तियार करना तब भी नेक आदमी की यानी जाके बैठना तो फिर भी नेक आदमी के पास और फरमाया दावत पकाना तो फिर भी नेक आदमी की ये मुसरत इमाम महमद भी नंबल में मौजूद है मेहरबानी करें जी हो गए पैसे अल्लाह खुश रखे तुम खिलारोगे फिर इकट्ठे करागे एडा से आपा कौन करें आप बैठ जाए जी बैठ जाए पैसों की ज़रूरत नहीं जी आपकी मेहरबानी हम तो सादात के पास आएँ बरकत लेने के नोट लेने आएँ कमाल गई आप तो ये नोटों का मसला देख के भी हमारे बच्चे कहते हैं मुदरस नहीं बनना ख़तियब ही बनना है मदर्रस सुटता कोई नहीं हाँ सही कह रहा हूँ आपको फिर वो कहते हैं वाइस बनते हैं ताकि नोट तो गिरेंगे मेहरबानी करें आप बात सुने अल्लाह आपको जजाय खैर दे वैसे बंदा सुखी होता है जो अपनी बाल के सेकनी शुरू कर दे आप मेहरबानी करें हमारी बात सुने अल्लाह आपको खुश रखे अब ना उठे कोई साहब कुछ बंदे बुजदिल भी ने। बंदा ध्यान लाए तो उन्होंने तकरीर भी सकती। आप मेहरबानी करें सुने अजीज भाई आप अच्छे लोगों के पास आए जाए आपकी बरादरी में कबीले में खानदान में अच्छे लोग होंगे उनके पास आप उठे बैठे आप वक्त निकाल के किसी आलिम के पास जाए दरवेश के पास जाए कोई हल्का सा छोटा सा सवाल पूछें वो आपको उसका जवाब दें और उस तर्ज में दें कि आपको सुकून आ हो हम बेचैन लोगों के पास उठते बैठते हैं जिनकी दौड़ लगी हुई है दुनिया कमाने की उन्होंने हमें भी बेचैन कर दिया परेशान लोगों के पास बैठे जो मुरब्बों के चक्कर में थे माल के चक्कर में थे हम भी बेचैन हो गए शहरतमंद लोगों के पास जाके बैठने लगे जिनकी बड़ी शहरत थी बड़ा और हम भी टेंशन में हो गए कि ये किस तरह से हासिल की जा सकती आप मुत्तकी परहेजगार लोगों के पास बैठे मुत्तकी परहेजगार होते कौन है हजरत शेख अहमद फारूक सरहंदी सरहंदीर फरमाते हैं कि तीन बातें होती हैं नेक लोगों की उस रस्ते पे हमें चलना भी चाहिए और सिर्फ तीन बातें लंबी बात नहीं और आसान फरमाते ने एक आदमी पहले दीन का इल्म सीखता है फिर उस इल्म पे अमल करता है और फिर उस अमल में खुलूस पैदा करता है तो अल्लाह उसे अपना वली बना लेता है ये जो इल्म दीन है ना इल्म दीन हमारे यहाँ एक मार्फत वो भी है ना जो जाहिलों की मार्फत है वो कहते आलिम को क्या पता हो वो कौन सी बात है भाई जो आपके पास है और किताबों सुन्नत में नहीं वो कौन सी मार्फत है जो रसुल पाक ने अता नहीं की और आप कहीं और से लेने जा रहे हैं वो क्या चीज है खास जो रसुल्ला सल्लाम की बारगाह से माजल्ला नहीं मिली और आपने कहीं और से लेनी है वही किताब वही सुनत वही दीन जो हजूर ने दिया है और सिर्फ उसको सीखना भी एक मुजाह है अच्छी नीयत से सीखना हमारे यहाँ दीन सीखा जाता है बहस करने को मुनाजरा करने को तो दीन बड़ा गजूर है आप अगर इस नीयत से सीखेंगे ना कि मैं किसी पर रोब जमाऊंगा तो ये आता ही नहीं याता ही नहीं दीन है इसलिए कि आप सीखें कि मैंने अमल करना है मैंने उस पर अमल करना है तिरमिजी शरीफ में हदीस मौजूद है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस बंदे ने दीन का इल्म इसलिए सीखा कि वो से बहस करेगा या जाहिलों पर रोब जमाएगा फर मैं उस बंदे को अल्लाह जन्नत की खुशबू भी अता नहीं करेगा आप अपने आमाल की दुरुस्तगी के लिए दीन को सीखें कोई चीज इसलिए सीखें कि मैं अपने मामलात उसमें बेहतर करूंगा ये मैं सीखूंगा तो मेरे अमल में उसका नफा आएगा अल्लाह आपको महंगे महंगे मोबाइल दे पर मेहरबानी करें थोड़ी देर बंद करके मेरी बात सुन अजीजो आप खूबसूरत करके दीन सहाब कर राम ने हजूर से दीन लिया तो फिर उस पर अमल किया उन्होंने जो बात रसूल करीम ने उन्हें बताई उस पर उन्होंने पूरे तौर अमल किया और पाबंदी की उन्होंने हम मैं कैसे अर्ज करूं कि जो फैशन रात को अंग्रेज ने लॉन्च किया था टीवी पर वो तो सवेरे सारे बच्चों बच्चियों ने अपना लिया और जो उस तरीका मेरे रसूल पाक ने दिया था वो लोग कहने लगे जी मैं नेक होके करूँगा पूरा परहेजगार हो जाऊं तो मैं करूँगा वह खुदा के बंदे वो सुन्नत वो शरीयत वो हुजूर का मुकद्दस तरीका जो आपकी एन तबीयत के मुताबिक है जो आपको बेचैनियों परेशानियों आजमाइशों तकलीफों से बचाने वाला है उसकी तरफ रगबत करें और दीन को बड़ा अच्छा करके आप सीखें और इस तरह सीखें कि आपने उस पर अमल करना है देखें एक बात आपकी खिदमत में अर्ज करता हूं एक है कि आपने कई महीने लगा के चिल्ला किया हमारे यहाँ चिल्ला शुरू भी इकतालीस दिन से होता है छोटा है अभी कोई नहीं और दाता बख्श अली वेरी कशफुल माजूब में ये फरमाते हैं कि बड़े चिल्ले बड़े मुजाहिदे लोगों ने पूछे हमने बताए लेकिन फरमाया सबसे बड़ा मुजाहिदा ये है कि जिस चीज़ का तुझे पता है तो उस पर अमल कर ये मुजाहिदा है और दाता साहब लिखते हैं आज से हजार साल कबल तकरीबन फरमाते हैं लोगों से कहो ना आग पे चल लो चिल्ला करना है तो चल लेते हैं लेकिन अपने इलम पर अमल नहीं करते जो जरूरी काम है वो तो ये है आप दीन को सीखेंगे अमल की नीयत से हजरत इमाम अबू मालिक रहमत ले के एक शागिरद थे कभी पंद्रह दिनों के बाद आते थे सब पढ़ने और कभी एक महीने के बाद आते कभी दो महीने के बाद आते शागिरद साहब अच्छा हमने कानून लिख के लगाया हुआ इधारों में कि जो तीन छुट्टियां करेगा बगैर बताए उसका नाम खारज तो एक शागिर्द शागिर्द महीने बाद आता है और फिर ये जो शागिर्द होते हैं मुरीद होते हैं इनका आपस में भी मुकाबला चलता है तो है ना मेरी बात पर उन्होंने कहा जनाब हम आधा घंटा लेट हो जाए तो उस्ताद जी नाराज हो जाते हैं और ये पंद्रह पंद्रह दिन आते ही नहीं ये कुछ ज्यादा लाडला है तो वो थोड़ा सा माहौल और बन गया कुछ दिन तो लोगों ने बर्दाश्त किया फिर कहने लगे अब क्या आया तो पूछना है कि तू वो अनोखा आदमी है जब तेरा दिल करे तो आता है वो आ गए शागिर्द तालीम हासिल करने और वो आए तो उनका तरीका ये होता था कि वो आके इमाम साहब से कहते थे मुझे ना तीन अदीसे पढ़ा दे तो जो है ना मेरी बात पर तीन अदीसे पढ़ाए इमाम साहब तीन हदीस रवायत कर देते वो सुनते और चले जाते उस दिन उनके बाकी क्लास फेलो जो थे उन्होंने रोक लिया उन्होंने कहा यार एक बात तो कि पाबंद करता है तीन पढ़ाना। उनका दिल करे दो पढ़ाएं दिल करे तो पढ़ाएं तू किस तरह का आदमी तशरीफ रखे नहीं पहले तो वक्त पे और फिर तू इतना अजीब है कि तू उस्ताद को पाबंद करता है तो वो साहिब दिल आदमी था वो कहने लगा यारो तुमने जल्दी की इतराज करने में जल्दी की और कुछ तो मजबूरियां रही होंगी यूं ही कोई बेवफा नहीं होता तुमने जल्दी की जरा पूछ तो लेते असल बात क्या थी मुद्दा तो पूछते कब बताओ वो कहने लगा मैं अपने उस्ताद से तीन बातें सीखता हूं जब तक उन पर अमल नहीं कर लेता उतनी देर वापस नहीं आता इसलिए कि मैं मैंने कोई इसलिए थोड़ी सीखा है कि मैं इससे वाह वाह कराऊंगा और मैं इससे मुनाजरा करूंगा और मैं जायलों को कहूंगा तुम्हें क्या पता मैंने तो अपनी तरबियत के लिए दीन लेना है अपनी तरबियत के लिए मैं जलसों पर जाता हूँ तो बहुत सारे लोग शिकवा करते हैं कहते हैं या आप बीस मिनट तकरीर करते हैं सवा घंटा करें तो मैं कहता हूँ पिछले साल वाली बीस मिनट वाली सुना लो ना तो अगली और सुन लो ये तो हमें सदियाँ हो गई दो दो घंटे खिताब सुनते हुए उससे लिया क्या हमने कितना इनकलाब आया दुनिया में अमल कब होना है हम तो कायल हो गए सिर्फ बड़े जलसे के अजीज अमल करें अमल अमल उसन होता है। दुनिया आपकी तकरीर नहीं सुनती दुनिया आपका अमल पूछती है आलमी सतह पर लोग हम उस मुल्क में रहते हैं जिस मुल्क में कभी जलजला और सैलाब आ जाए तो बाहर की हुकूमतें ताउन करना चाहें तो वो कहती हैं हुकूमत को नहीं देने पैसे डायरेक्ट जाके देने ये उनकी तोहन नहीं ये मुल्क की तोहन है किधर है इतने पीर जो लोगों को ठीक कर रहे हैं इतनी आस्थाने गद्दियां मौलवी सूफी दरवेश जलसे जलूस महफिलें क्या इनकलाब क्या है जब तक आप अमल का रास्ता अजमत किरदार उसन होता है लोग आपके उठने बैठने से सीखते हैं आप ना बिल्कुल ना माने कि हमारा एम एन ए से क्या ताल्लुक है पर वो आपका नुमाइंदा है आप आप को वो कमान कर रहा है दुनिया के सामने तो अजीज भाई दीन को सीखे अमल करने के लिए अमल जब आप करते हैं तो फिर आपको भी करार नसीब होता है और आला हज रलवी रहा एक मकाम पे ये भी फरमाते हैं कि अमल करने वाला सुकून में होता है बेअमल बंदा बेचैन होता है जो किसी शे पे अमल कर लेता है ना उसे ठंडक हो जाती है और जो बेअमल होता है अब वो चुपता है वो कहता है कि मतलब अब मैं कैसे निकलूं ये तो अमल करने की जगह आ गई तो एक तो अमल के लिए दूसरी बात ये कि इल्म सीखना है और उस पर अमल करना है और तीसरी बात हजरत मुजदस साहब फरमाते हैं कि उसमें खुलूस पैदा करना है लिल्लाहियत आप अगर जिंदगी में बंदे राजी करने के लिए निकलेंगे तो सवाल ही पैदा नहीं होता आप खुश हो सके लोग आपसे क्यों कि मौलाली शेर खुदा करमल्लाजहल करीम फरमाते हैं मैंने लोगों को इस तरह पाया है जिस तरह नफ्स की शरारतें होती हैं इधर से लोगों को घेर के लाओ भेड़ों को इधर वाली को तो इधर वाली निकल जाती और इधर वाली भेड़ों को घेर के लाओ तो इधर वाली आप कितना को राजी करेंगे आपकी तबीयत में जब इखलास आता है जब आपको तनहाई की इबादत भी मजा देने लग जाते हैं इमाम बाकर से किसी ने कहा था ना हुजूर नेक कौन होता है तो फरमाया जो अकेले में नेक हो लोगों के सामने तो सारे नेक होते हैं मैं भी खुशबू लगा के पगड़ी बांध के आया हूं पता तो तब चलेगा कि जब सवेरे में उठा फजर के लिए तो मैंने किस जौक से वजू किया मैंने किस दर्द से मुसल्ला बिछाया आपकी तन्हाई आपका खुलूस लिल्लाहियत कितनी है आपके अंदर लिल्लाहियत कितनी है हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं कि तीन दिन हुए थे हजरत सिद्दीक अकबर के विसाल को और मैं खलीफा बना मुझे तीन दिन हो गए थे मैं मस्जिद नबी के बाहर एक कोने में बैठा था तो दो तीन छोटी छोटी बच्चियां आ गईं मतलब सवाल ही नहीं पैदा होता मैं खतीब हूं मस्जिद का तो कोई बंदा मुझे कहे कि जनाब मौलवी साहब ये जरा चारे वाली गठड़ी है तो मेरे सर पर रिखा दो तो उसकी जरूरत है वो कहे पता नहीं मैं पीर साहब हूं इतनी ताकत तेरी तूने मुझे ही कह दिया है ताकत है किसी की वो